अरे भाई, मैंने सुना है अगर स्नीज को रोक लो तो इंसान लिटरली फट सकता है। सच में स्नीज इतनी पावरफुल होती है क्या? नहीं भाई, इंसान एक्सप्लोड नहीं होता, पर स्नीज रोकना डेंजरस जरूर हो सकता है। मतलब क्या डैमेज हो सकता है? अगर स्नीज को फोर्सफुली रोका जाए तो ईयर ड्रम डैमेज हो सकता है, ब्लड वेसल्स क्रैक हो सकती हैं, थ्रोट में टीयर तक हो सकता है, पर ह्यूमन एक्सप्लोड बिल्कुल नहीं। तो मतलब स्नीज रोकना मत, वरना एंडिंग क्रेडिट्स आ जाएंगे। तो याद रखना, स्नीज को अटकाते मत। Release it like a pro. Follow at Myth Busting Hub for और भी amazing myths versus facts.